ख्याल नाल ते बहुत अच्छा काम है। अच्छा काम है, प्रॉफिटेबल पूरा काम है। प्रॉफिटेबल है। हाँ। ठीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल पे तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। तो दोस्तों आज हम एक भेड़ फार्म ओपन फार्म में मौजूद हैं, जो कि एक 15 से 16 साल स्टूडेंट चला रहे हैं और स्टडी के साथ साथ अपना घर का खर्चा भी चला रहे हैं। तो आए इनसे कीमती और प्रॉपर इंटरव्यू स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। की ना है भाई अपना? निशान जिशान भाई किन्नी चेर तो रखी हैं जानवर? रखे ने 5-6 साल तो। 5-6 साल तो। हाँ। ते किन्ने जानवरों तो स्टार्ट किया ही? कल्ली थी आदे तो किता। अच्छा, एक जानवर तो स्टार्ट किया ही? हाँ जी। ते हुण माशाल्लाह किन्ने ने अपने कोल जानवर? हुण ऐही कोई 7-8 है ने। 7-8? हाँ। सही है। ते महान नाना दा की किन्ना खर्चा आ जांदा? कोई खर्चा नहीं, पट्ठे पुट्ठे बस पाने ने। अच्छा। ठीक है। ते की रूटीन है तुहाडी सुबह तो लाके शाम तक? कक्ख भी 2-2.5 घंटे बस बाहर फेर लीदा। अच्छा। हाँ। ते खुराक की पांदे उन्हां नूं? खड़ाक कुछ भी नहीं है, पट्ठे पुट्ठे चोखर। सही हो गया। ते केड़ी नस्ल है जनाब है? नस्ल है चंगी भी नस्ल है, नहीं है आम जी की नस्ल है। अच्छा। हाँ। मसलन अगर किसी ने कोई जानवर खरीद ते अंदाजन है भेड़ किन्ने दी होएगी? उल्ला ले ला होना अंदाजे नाल कोई 20-22 हज़ार दा। 22,000 दा? हाँ। ते अगर ऐ ले ला, अगर भेड़ हुंदी ते किन्ने दी होएगी? भेड़ जे फंडर हुंदी ते कोई होनी 10 हज़ार दी, ते जे सून वाली हुंदी ओह भी अच्छे जानवर दी की पहचान है अच्छे जानवर दी? अच्छे जानवर दे आही कान लम्मे होणगे, पुछल ठीक होएगी। अच्छा। कद शद ठीक रहेगा। अच्छा। ये सुंदियां किन्ने चिर बाद ने? 5 महीने बाद सुनदी। 5 महीने बाद? एक ही बच्चा दिंदियां नहीं, ज्यादा दिंदियां? कई एक दिंदियां ने, कई जोड़ा दिंदियां। सही है। तो कोई वंडा वगैरह नहीं पांदी तुसीं इन्हां नूं? नहीं वंडा नहीं पाई। ते बच्चा किन्नी कुछ चेर तक जवान हो जांदा? किन्ने क महीने दे विच जवान हो जांदा? बच्चा आही 8 महीने दे बच्चे ने दिंदे। 8 महीने दा? हाँ। सही है। कुर्बानी किन्नी देर दा लगदा जी? कुर्बानी आंदे ने कोई 6 महीने दा लग जांदा भेड़ दा। ते कुर्बानी ते सेल करदे तुसीं जां इंज भी सेल कर दिंदे? कुर्बानी सेल करी है। ते किन्ने क दा एक जेह्ड़ा बच्चा दा किन्ने क दा सेल हो जांदा कुर्बानी ते? हो जांदा कोई 20-25 हज़ार तक हो जांदा। 25,000 तक? हाँ। ते हर साल तुसीं किन्ने क सेल कर सकदे हो? हर साल ऐही थोड़ियां ही ने ते एक अद्धा ही घड़ी है। एक अद्धा ही? हाँ, एक अद्धा आपू दे लियो, एक अद्धा घर लियो। एक आपे घर दे लैंदे हो? हाँ जी। ते दुद्ध वगैरह भी इन्हां दा चोंदे हो कि नहीं? नहीं दुद्ध जहाज बस रखदे। जहाज पींदे ने? हाँ जी। सही है। ते अगर कोई नवा बंदा कम्म स्टार्ट करना चाहे, कैसा कम्म है तुहाडे ख्याल नाल? मेरे ख्याल नाल ठीक है कम्म। अच्छा। एक बड़ी बंदा ज्यादा ले ले फिर वादा ही है। स्टार्ट थोड़े तो करना चाहिए ज़्यादा तो? जिन्ने बंदे दी हैसियत है, जिन्ने पैसे रख सकदा है कि मेरे कोल इन्ने पैसे ने। 50,000 है ओहदे कोई आई जाणगे 5-6 आई जाणगे। अच्छा। ठीक नॉर्मल ही लैने। अच्छा, तुसीं इन्हां नूं घर कोई इन्हां दा फार्म वगैरह बनाया जां इस तरह ही ओपन ही तुसीं बन छड्डदे हो जाके? इस तरह ही बन छड़ने ऊपर। फार्म कोई नहीं बनाया? नहीं कोई फार्म नहीं। ते एह् तुहाडे कोल 15-20 जानवर ने, इन्हां दी तुसीं किन्ने क पट्ठे राहे ने? पट्ठे आही कोई 3 कनालां ने, विच 2 मईयां भी हैन। नाल 2 मईयां भी रखियां ने? हाँ। ते एहो कम्म करदे हो जां पढ़दे भी हो नाल? पढ़ने नाल। अच्छा। ते प्रॉफिटेबल कम्म है? हाँ ठीक है। ते अंदाजन म्हीने दा तुसीं किन्ना क कमा लैंदे हो इन्हां तो? इन्ना तू कमाना कि जे ज्यादा होन ते महीने बाद जे बंदा बेचे ते कोई 20-30 हज़ार दा लग जांदा। 20-30 हज़ार कमा लैंदा बंदा? ते खर्चा किन्ना क आ जांदा? खर्चा कक्ख भी नहीं। आही पट्ठे जे मुੱਲ ले दे होन ते बड़ी हद है। कनाल पट्ठे भी ले दे होन कोई 10-12 हज़ार दे पट्ठे। सही है। तो यानी 5-6 साल हो गए तुहानूं रखे दे? खुदा ना खास्ता कोई जानवर नुकसान भी होया? नुकसान कोई बीमारी, केड़ी बीमारी लगदी है इन्हां नूं कोई आम? ज्यादा गिल्लड़ ही लगदा है। गिल्लड़? हाँ। ते ओहदा इलाज है या नहीं? है इलाज, टीका लवाई दा डॉक्टर कोल ठीक हो जांदा। ते घरेलू इलाज कोई नहीं? नहीं घरेलू इलाज कोई नहीं। आही मसाला मसूला दिंदे रहो ना, लून मर्च मेथरे छेतरे, फिर नहीं हुंदा। हफ्ते च किन्नी क वारी तुसीं जेह्ड़ा इन्हां नूं दवाई वगैरह या मसाला इस्तेमाल करदे हो? हफ्ते च एक बारी दिहाड़ी दा 2-2 चमचियां लून मर्चां या मेथरे छेतरे मसाला। दस्सिओ हफ्ते च केह्ड़ी चीज़ दिंदे हो, दस्सिओ एक बारी दोबारा। आही लून मर्च ते मेथरे या काला लून दिहाड़ी दा ते जीरी धुम्मा। अच्छा, उन्हां दा की फायदा होएगा? उन्हां दा एही फायदा कि पट्ठे छट्टे पानी शानी ठीक निकालने। अच्छा, हाजमा सही रहेगा उन्हां दा? सही हो गया। जवाब दे। अच्छा उस्ताद जी, अगर कोई नवा बंदा कम्म स्टार्ट करना चाहे ते ओनू केड़ी नस्ल दा इंतखाब करना चाहिए? केड़ी नस्ल दे जानवर खरीदने चाहिए ने? उन्होंने आही है कजली नस्ल है, कन्न ज्यादा उहदे ते लम्मे होणगे अच्छा। ते कद शद भी ओह उन्हां दा वध जाएगा चंगा। ते उन्हां दा की फायदा की होएगा? रेट ज़्यादा मिलदा उन्हां दा? रेट ज्यादा ते जवान भी जल्दी हो जांदे ने?
सही है। तो उस्ताद जी होर भी हैं बकरियां देसी दूसरी, लेकिन तुसीं भेडें क्यों रखियां ने, की खास वजह ने? भेडां दा जा छेती ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ। ਹੋਰ ਠੀਕ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਝੁਗਦੀਆਂ ਚਵਲਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਡੰਗਰ ਪੱਠੇ ਬੜੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ। अच्छा यानी कि झुकदियां सही ने? ਝੁਗਦੀਆਂ ਸਹੀ। सही हो गया। ये तुसीं शौकिया तौर ते घर हो या ਉਂਝ ਹੀ ਰੱਖੀ कारोबारी? ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਹੈ ਪਰ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ। शौक है इन्हां दा? ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ। सही है। तो ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ, कैसा काम है? ਤੁਹਾਡਾ ਤਜਰਬਾ कैसा ਰਿਹਾ? ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਹੈ। अच्छा काम है? प्रॉफिटेबल पूरा काम है। प्रॉफिटेबल है? हाँ। ठीक हो गया। ठीक है उस्ताद जी, बहुत मेहरबानी, तुसीं अपना कीमती वक्त दिता। खुदा हाफिज़। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और यकीनन ये वीडियो आपको पसंद भी आई होगी। तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी करें। तो मिलेंगे किसी नेक्स्ट अच्छी सी मालूमाती वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। खुदा हाफिज़।